IBN 7 हौसला है। इस वक्त की बड़ी और सनसनीखेज खबर IBN 7 के हाथ। वो अहम दस्तावेज लगे हैं जिनसे पता चलता है कि पोरबंदर में जिस बोट को कोस्ट गार्ड ने रोका था, जिसके बाद उसने खुद को उड़ा लिया था, वो दरअसल आतंकी बोट ही थी और उसके निशाने पर देश की आर्थिक राजधानी मुंबई थी। जी हां, पोरबंदर नहीं बल्कि मुंबई था बोट का निशाना। दस्तावेजों से मिली जानकारी के मुताबिक 8 दिन तक भारतीय सीमा में रही थी ये बोट। 26/11 के ही रूट पर चलकर आई थी ये बोट और आगे भी मुंबई उसी रूट के जरिए पहुंचने का पूरा प्लान था और बोट का नाम अल मारवा था। अल मारवा नाम की इस बोट के पीछे एक और बोट को आना था। अपनी बातचीत सुनने का शक होने के बाद बोट के लोगों ने रूट बदल दिया। दस्तावेज एक्सक्लूसिवली जी बिल्कुल ये जानकारी भी दे रहे हैं कि 23 दिसंबर को ये बोट भारतीय सीमा में दाखिल हुई। ये भी महत्वपूर्ण है कि थोराया सैटेलाइट फोन से किसी उस्मान भाई से दिशा निर्देश लिए जा रहे थे। बीच बीच में जहीर नाम का एक शख्स उनको मोटिवेट करते हुए बाकायदा रास्ता बता रहा था, यानी कि आतंकी भी थे, हैंडलर्स भी थे। 8 दिन तक ये बोट भारत के आसपास घूम रही थी। 23 तारीख को सबसे पहले फ्रीक्वेंसी मैच हुई थी, यानी 23 तारीख से लेकर 31 तारीख वो तारीख थी जब उस बोट को घेरा गया और उसके बाद उसके अंदर जो 4 लोग जिन्हें डिटेक्ट किया गया उन्हें कहा गया कि आप सरेंडर कीजिए। जब उन्होंने सरेंडर नहीं किया तो उस बोट को उन्होंने आग लगा दी। यानी 23 से 31 तारीख तक वो उसी एरिया में थे। बता दें कि वेस्टर्न कोस्ट में ये लोग घूमते रहे। जब इनको ये अंदेशा हुआ, जब इनको ये शक हुआ कि अब इनकी बातचीत कहीं ना कहीं पकड़ी गई है, कोई ना कोई सुन रहा है, इंटरसेप्ट हो रही है बातचीत, उसके बाद जो प्लानिंग हुई उसमें थोड़ा सा चेंज था। चेंज ये था कि इनका रूट जो मुंबई था, उसके बाद इनका सीधे तौर पर निशाना था कि वेस्टर्न कोस्ट के किसी एक ऐसे आइसोलेटेड एरिया में जाकर एंट्री की जाए, आइसोलेटेड एरिया से जहां पर सुरक्षा ज्यादा पुख्ता नहीं होती है। ये प्लान इनका बदल गया था उसके बाद। हैंडलर्स के बीच में और जो आतंकी बोट के अंदर सवार थे, इनके बीच थोराया सैटेलाइट फोन से बातचीत हो रही थी। सबसे पहले कोस्ट गार्ड ने बातचीत को इंटरसेप्ट किया। ये बातचीत कई बार कोडवर्ड में की जा रही थी। इसके बाद कोस्ट गार्ड ने खुफिया विभाग की मदद से इसको डिकोड किया और जो तथ्य सामने आए उसके बाद ये आशंका पैदा हुई कि मुंबई में 26 नवंबर 2008 की तर्ज पर एक बार फिर हमले की साजिश की गई है। इस जानकारी के बाद कोस्ट गार्ड ने सबसे पहले मुंबई पुलिस को हाई अलर्ट किया। मुंबई से रत्नागिरी के कोस्टल एरिया पर रेड अलर्ट घोषित किया गया और बीच के पूरे एरिया पर भी रेड अलर्ट घोषित कर दिया गया। इस बोट की तलाश शुरू हुई, लेकिन बीच में ही कई बार इन लोगों को इस बात का शक हुआ कि उनकी सैटेलाइट फ्रीक्वेंसी बार बार कहीं और मैच कर रही थी। यानी जो आतंकवादी बोट पर थे उनको समझ में आने लगा कि हमारी बात कोई और भी सुन रहा है। रूट आपको बता दें, क्योंकि 26/11 वही रूट था और उसी रूट पर ये बातचीत थी और उसी रूट पर ये बोट थी। आपको बता दें कि रूट पूरी तरह से बैन है। यहाँ पर सिवाय सुरक्षा बलों के कोई भी और यहाँ पर न तो गश्त लगा सकता है, सिर्फ नेवी को यहाँ पर जाने की इजाजत है, कोस्ट गार्ड यहाँ पर जा सकते हैं। लेकिन इस रूट पर जब ये बोट वहां पर देखी गई तो उसके बाद शक की सुई और ज्यादा पुख्ता होती चली गई। हमारे संवाददाता निशात, विवेक हमारे साथ मौजूद हैं, साथ ही साथ गुजरात से भी हमारे संवाददाता जनक हमारे साथ रहेंगे। हम विस्तार से इसी पर बात करेंगे, जानकारी लेंगे, क्योंकि IBN 7 एक्सक्लूसिव। निशात, सबसे पहले ये चलते हैं मुंबई, जहां से निशात शमसी हमारे साथ हैं। निशात, पाकिस्तान में लगातार सवाल उठाए जा रहे थे कि क्या ये बोट वाकई आतंकवादियों की थी और क्या ये पाकिस्तान की तरफ से आई थी, लेकिन लगता यह है कि भारतीय एजेंसियां बहुत लंबे समय तक ट्रैक कर रही थी इनको। बिल्कुल आकाश, देखिए 23 दिसंबर की रात सबसे पहले शाम तकरीबन 5:30 बजे ये बोट पे जो थोराया सैटेलाइट फोन से कराची में बातचीत हो रही थी उस वक्त इंटरसेप्ट हुई थी। बाकायदा जांच एजेंसियों के पास इसका लैटिट्यूड और लॉन्गिट्यूड सब कुछ है। EEZ जो एक स्पेसिफिक जोन है जहां पर किसी को भी जाने की इजाजत नहीं है, उस रूट पर ये जो बोट है लगातार सेल कर रही थी, जिसके बाद इसको लगातार इंटरसेप्ट किया जाता रहा, उसको ट्रैक करने की कोशिश की जाती रही। देखिए इसमें कोस्ट गार्ड को काफी वक्त लगा, चूंकि कई बार इसमें जो बातचीत की भाषा थी वो कोड लैंग्वेज में बात हो रही थी।
हाँ, अलबत्ता उनको 3 नाम उनकी जांच में जरूर सामने आया। उस्मान भाई, जहीर और रहीम, ये 3 नाम थे जो बार बार उनकी बातचीत में आ रहे थे और लगातार ये आपस में बातचीत कर रहे थे। इनको बताया जा रहा था कि कैसे इस रूट पर आगे बढ़ना है और कैसे मुंबई की तरफ बढ़ते जाना है। जिसके बाद तुरंत आनंद फानंद में कोस्ट गार्ड ने मुंबई पुलिस के एटीएस सहित तमाम जो एजेंसियां हैं, खासतौर से कोस्टल जोन में, उनको अलर्ट भेजा, उनको अलर्ट रहने की हिदायत दी कि इस तरह की एक बोट है जो लगातार थुराया सैटेलाइट फोन से बात कर रही है, मुंबई कोस्ट की तरफ बढ़ रही है और इसे रोकने के लिए कोस्ट गार्ड काम कर रही है। लेकिन इससे पहले मुंबई का जो कोस्टल जोन है उसको हाई अलर्ट किया जाए। जिसके बाद आनंद फानंद में मुंबई का जो पूरा तटीय इलाका है, मुंबई से लेकर रत्नागिरी तक, उन तमाम जगहों पर हाई अलर्ट किया गया। वहां पर सुरक्षा चाक चौबंद की गई और उसके बाद से लगातार इस जहाज को इंटरसेप्ट करने की कोशिश की जाती रही। तकरीबन 8 दिन का वक्त लगा इस जहाज को इंटरसेप्ट करने में जांच एजेंसियों को। बिल्कुल। निशात रहिए, विवेक भी हमारे साथ है क्योंकि पुख्ता जानकारी उनके पास है। विवेक, एक चीज जो यहाँ पर निशात बता रहे हैं कि जब पता चला और उसके बाद जो अलर्ट जारी किया गया वो सिर्फ मुंबई के लिए था, जबकि उनके निशाने पर पूरा वेस्टर्न कोस्ट का एरिया था। तमाम इलाके आते हैं इसमें, जिसमें गोवा के भी तमाम इलाके आते हैं और उसके बाद पोरबंदर का इलाका आता है, पूरा वेस्टर्न कोस्टल एरिया आता है। वहां पर अलर्ट नहीं था। मैं आपसे जानना ये चाहूंगी कि अलर्ट जो जारी हुआ था वो एग्जैक्ट किसके लिए था? देखिए, सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे कि थोराया सैटेलाइट फोन हिंदुस्तान में बैन है। 26/11 हमले में जितने भी आतंकवादी आए थे उन सभी के बाद थोराया सैटेलाइट फोन मिला था और जो रूट जो हमारे पास I-17 के बाद जो दस्तावेज उस रूट में भी लिखाया गया कि कराची से जो मुंबई 26/11 के हमले में जो आतंकवादी ने जो रूट अपनाया था, सेम वही रूट EZ को रूट को बोलते हैं, उसी रूट से वो लोग उस रास्ते में आ रहे थे। जो कोस्ट गार्ड के सूत्र हैं वो साफ तौर पर बता रहे हैं कि दस्तावेज में साफ लिखाया गया कि 23 दिसंबर को शाम के वक्त एक थोराया सैटेलाइट फोन से उन्हें इंटरसेप्ट की गई थी। एक जो बातचीत हो रही थी वो उसको लेकर इंटरसेप्ट की गई थी, जिसके बाद कोस्ट गार्ड को काफी ज्यादा शक गिराया था क्योंकि जो थोराया सैटेलाइट फोन है वो हिंदुस्तान में यूज नहीं होता है। तो सबसे पहले उन्हें इसकी जानकारी इंटेलिजेंस हमारे साथ ही रहे, अहमदाबाद से जनक दवे भी हमारे साथ हैं। जनक, जब हम ये सब जानकारियां दे रहे हैं तो सवाल उठना लाजमी है क्योंकि हर तरह की जानकारी आ रही है और पाकिस्तान में भी सवाल उठ रहे हैं, भारत के अंदर भी सवाल उठ रहे हैं। जानकारी का आधार क्या है? देखिए, अब तक ये ऑपरेशन पे तमाम थ्योरी लगाई जा रही थी, सवाल खड़े उठ रहे थे और जो जानकारी आ रही थी, कोस्ट गार्ड भी बार बार ये कह रहा था कि वो ऑपरेशन उन्होंने सही किया था। लेकिन ये सबूत जो सामने आए हैं, जो डॉक्यूमेंट पहली बार टीवी स्क्रीन पर दिख रहे हैं कि वो डॉक्यूमेंट इंटरसेप्ट किए गए थे, डॉक्यूमेंट में उस चीज़ों का जिक्र किया गया है। यहाँ तक कि जो ATS महाराष्ट्र ATS को जो अलर्ट दिया गया वो भी वहाँ पर दिखता है। तो निश्चित तौर पर पूरा ऑपरेशन उसके बाद पता चलता है जब दूसरी बोट आती, लेकिन कोस्ट गार्ड का पेट्रोलिंग लगातार वहां पर रहा और दूसरी बोट यहां पर नहीं आ सकती। वो सबसे बड़ी राहत की बात रही। अगर दोनों बोट आ चुकी होती तो शायद वो अपने अंजाम तक पहुंचने में कामयाब होने की गुंजाइश वहां पर रहती थी, लेकिन समय पर इनपुट मिला और कोस्ट गार्ड ने उसको एक्ट किया, यही शायद इसकी बड़ी उपलब्धि रही। बिल्कुल। निशात, मैं आपसे जानना चाहूंगी, इस पूरे मामले जब से ये इस चीज का इसका खुलासा हुआ है बोर्ड का, तब से बहुत सारे सवाल उठ रहे थे। खुद रक्षा मंत्री को सामने आकर बात कहनी पड़ी, पाकिस्तान ने तमाम सवाल उठाए कि स्मगलिंग की बात भी यहां पर होती रही। लेकिन अब इन दस्तावेजों से, हमारी इस खबर से ये बात पुख्ता हो गई है कि उन बोट्स में विस्फोटक ही था। तो बिल्कुल, जो देखिए, एक बात तो हम दावे के साथ कह सकते हैं कि भले ही इस जहाज को 31 की रात को 31 दिसंबर की रात को इंटरसेप्ट किया गया हो, लेकिन जो ये अलर्ट है और इस जहाज के बारे में जो भी जानकारी थी 23 दिसंबर की शाम कोस्ट गार्ड ने तमाम एजेंसियों को भेज दी थी और बाकायदा इसके लिए भारतीय खुफिया एजेंसी की मदद भी ली गई थी उनके बातचीत को डिकोड करने के लिए। इसमें साफ तौर से कहा गया है कि जो थुराया सैटेलाइट फोन है किस रूट पर बात कर रहा है, किस तरह से बात कर रहा है, और जो अल मारवा बाकायदा जहाज का नाम भी लिखा गया है कि काफी संदेहास्पद जहाज है अल मारवा जो मुंबई की तरफ हेड कर रहा है और इसमें जो लोग हैं उनकी बातचीत जो है काफी संदेहास्पद है। जाहिर तौर पर आखिर एक सवाल जरूर खड़ा होता है कि आखिर जांच एजेंसियों को वक्त क्यों लगा इसको इंटरसेप्ट करने में, लेकिन जो सूत्र है उनका कहना है कि वो चाहते थे कि जो दूसरी जहाज इसके पीछे जो भारतीय सीमा में दाखिल होने वाली थी उन दोनों को एक साथ इंटरसेप्ट करना चाहती थी। निशात, एक छोटी सी बात और मैं आपसे जानना चाहता हूँ। बाकायदा आप ये जानकारी दे रहे हैं कि इस बोट के पीछे एक बोट को और आना था, जो दूसरी बोट थी जो इस आतंकी नाव के साथ थी, उसका हुआ क्या?
बिल्कुल देखिए, जब इस बोट को कोस्ट गार्ड ने ट्रैक करना शुरू किया, उस वक्त जो उनकी फ्रीक्वेंसी बार बार मैच होने लगी, उसके बाद इस बोट में सवार लोगों को इस बात का अंदेशा हुआ कि शायद वो जांच एजेंसियों के रडार पर आ गए हैं, जिसके बाद लगातार वो अपने फोन को बंद करते रहे, बार बार फ्रीक्वेंसी जो है वो चेंज करते रहे और इसके बाद इन्होंने अपने रूट तक बदल लिया। देखिए आकाश, ये अब तक साफ नहीं है कि आखिर दूसरी बोट भारतीय सीमा में कहां तक आई और आखिर वो जांच एजेंसियों के रडार पर आई या नहीं, लेकिन एक बात तो तय है, जो बातचीत में बात जिक्र किया गया था, दूसरे बोट पे जो शख्स था उसका नाम रहीम था, उसे इस बात की हिदायत दी गई थी कि उसे अंदर आना है। निशाद, बहुत बहुत धन्यवाद इस जानकारी के लिए, इस बड़ी ब्रेकिंग न्यूज के लिए। विवेक आपको और जनक आपको भी धन्यवाद। ये पहली खबर है, इससे और जानकारियां आगे बढ़ेंगी जो आपको IBN 7 पर आगे भी देते रहेंगे। और इस खबर पर